आशिकी में, प्यारी जिंदगी को ले रहा मजाक ही में, फिर मजाक ही में मिल गया सब खाक ही में, छू कर आया मंजिलें तो तन्हा था मैं वापसी में, जैसे फूल तोड़े होंगे तुमने झोली भर के, मैं वो फूल जो कि रह गया था शाख ही में, जैसे ख्वाब ही में ख्वाब गाए आँख ही में, पल से पल में क्या हुआ तुम रह गए बस याद ही में, एक सवाल मचलता है मेरे दिल में कभी, तुझे मैं भूल जाऊं या तुझे मैं याद करूं, तुझी को सोच के लिखता हूँ जो भी लिखता हूँ, अब लिख रहा हूँ तो फिर क्यों ना एक सवाल करूं, मैं इस सवाल से गम को बदल दूं खुशियों में, पर इन बेजान सी खुशियों से क्या कमाल करूं, पर अब सवाल भी कमाल तो संभाल ले फिलहाल, ये सवाल पे चाल क्या मैं चाल चल तू अपनी मैं तुझे पहचान लूंगा, मैं अपनी महफिलों में सिर्फ तेरा ही नाम लूंगा, तुझे पसंद है धीमा लहजा और बस खामोशियां, मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा, कि तेरे सारे आंसू मेरे हो सकते हैं, ऐसा है तो तेरे खातिर हम भी रो सकते हैं, तेरे खातिर मेरे रोने पर अब तुम बस हंसे ना एक बार, तेरी मुस्कुराहट के पीछे हम सब कुछ हो सकते हैं, क्या मेरी मोहब्बतों का कोई हिसाब नहीं है, तो तेरी आंखों में मेरे लिए कोई ख्वाब नहीं है, तुझे क्या ही करूं गमज़दा अब जाने दे, कि तेरे पास मेरे प्यार का जवाब नहीं है, कितनी मुद्दतें हुई हैं तुमने खत क्यों नहीं भेजा, गा लेता हूँ तेरे लिए मौसीकी नहीं है पेशा, आने की खबर ही नहीं तेरे अब क्या मौसमों से पूछूं तेरे आने का अंदेशा, आँखों में तू नहीं है, कहाँ है तू कहाँ तू नहीं है, दिल को ये अब जानना ही नहीं, बस तू चले तू है कहाँ, ख्वाबों के शहर में मेरा दिल तुझे ढूंढता अरसा हुआ, तुझको देखा नहीं तू ना जाने कहाँ छुप गया, आओ फिर से हम चले, थाम लो ये हाथ कर दो कभी फासले, ना पता हो मंजिलों का ना हो रास्ते, तू हो मैं हूँ बैठे दोनों फिर हम चारों के तले, ना सुबह हो फिर ना ही दिन ढले, कुछ ना कह सके कुछ ना सुन सके, बातें सारी वो दिल में ही रहे, तुमको क्या पता है क्या हो तुम मेरे लिए, क्या कशा हो तुम कहानियों की परियों की तरह हो तुम, मुझ में आ सके ना कोई इस तरह हो तुम, हो यकीन तुम मेरा या फिर गुमा हो तुम, आशियां हो तुम, मैं भटका सा मुसाफिर और मकान हो तुम, मेरी मंजिलों का एक ही रास्ता हो तुम, ढूंढता है दिल तुझे बता कहाँ हो तुम, हो जहाँ कहीं भी आओ पास ताकि आंसू मेरे थम सके, याद आ रहे हो तुम मुझे अब, ऐसी जिंदगी का क्या जो तुम जिंदगी में हो के मेरी जिंदगी ना बन सके, सोचता समझ ना सकोगे तो फिर कैसे चाहूँ अब तुम्हें, तेरे सारे ख्वाब पल में तोड़ देंगे, जिसमें तुम ही ना बसेगा फिर वो दिल ही तोड़ देंगे, छोड़ देंगे वो शहर कि जिसमें तुम ना होगे, टूट जाएंगे मकान, वो सारे हसरतों के गुजरे पल जो साथ तेरे, पल है बस सुकून के मिल लो इस तरह से कि फिर नहीं मिलोगे, तू ही था साथ में मेरे, कैसे मैं जीऊंगा अकेले, तारे गिन गिन के हो गई है सुबह, तू है कहाँ, ख्वाबों के शहर में मेरा दिल तुझे ढूंढता अरसा हुआ, तुझको देखा नहीं तू ना जाने कहाँ छुप गया माँ बापू वाले सुपना पे क्यों पल में कर दिए वार दिखे, माँ बापू वाले सुपना पे क्यों पल में कर दिए वार, कि जब मैं हद से आगे बढ़ गया था आशिकी में, प्यारी जिंदगी को ले रहा मजाक ही में, फिर मजाक ही में मिल गया सब खाक ही में, छू कर आया मंजिलें तो तन्हा था मैं वापसी में, जैसे फूल तोड़े होंगे तुमने झोली भर के, मैं वो फूल जो कि रह गया था शाख ही में, जैसे ख्वाब ही में ख्वाब गाए आँख ही में, पल से पल में क्या हुआ तुम रह गए बस याद ही में, एक सवाल बचता है मेरे दिल में कभी, तुझे मैं भूल जाऊं या तुझे मैं याद करूं, तुझी को सोच के लिखता हूँ जो भी लिखता हूँ,
अब लिख रहा हूँ तो फिर क्यों ना एक सवाल करूँ, मैं इस सवाल से गम को बदल दूँ खुशियों में, पर इन बेजान सी खुशियों से क्या कमाल करूँ। पर सवाल भी कमाल तू संभाल ले फिलहाल, ये सवाल बेचा चाल क्या मैं चाल चलूं, चाल चल तू अपनी मैं तुझे पहचान लूंगा, मैं अपनी महफिलों में सिर्फ तेरा ही नाम लूंगा। तुझे पसंद है धीमा लहजा और बस खामोशियां, मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा। क्या तेरे सारे आंसू मेरे हो सकते हैं, ऐसा है तो तेरे खातिर हम भी रो सकते हैं, तेरे खातिर मेरे रोने पर अब तुम बस हंस देना एक बार, तेरी मुस्कुराहट के पीछे हम सब कुछ हो सकते हैं। क्या मेरी मोहब्बतों का कोई हिसाब नहीं है, तो तेरी आंखों में मेरे लिए कोई ख्वाब नहीं है, तुझे क्या ही करूं हम ज्यादा आप जाने दे, कि तेरे पास मेरे प्यार का जवाब नहीं है। कितनी मुद्दतें हुई हैं तुमने खत क्यों नहीं भेजा, गा लेता हूँ तेरे लिए मौसीकी नहीं है पेशा, आने की खबर ही नहीं तेरे अब क्या मौसमों से पूछूं तेरे आने का अंदेशा। आँखों में आंसू नहीं है, कहाँ है तू नहीं है, दिल को ये अब जानना ही नहीं, बस तू चले तू है कहाँ, ख्वाबों के शहर में मेरा दिल तुझे ढूंढता ढूंढता अरसा हुआ, तुझको देखा नहीं तू ना जाने कहाँ छुप गया छुप गया। आओ फिर से हम चले, थाम लो ये हाथ कर दो कम ये फासले, ना पता हो मंजिलों का ना हो रास्ते, तू हो मैं हूँ बैठे दोनों पर हम तारों के तले, ना सुबह हो फिर ना ही दिन ढले, कुछ ना कह सके कुछ ना सुन सके, बातें सारी वो दिल में ही रहे, तुमको क्या पता है क्या हो तुम मेरे लिए, क्या कशा हो तुम कहानियों की परियों की तरह हो तुम, मुझ में आ सके ना कोई इस तरह हो तुम, वो यकीन तुम मेरा या फिर गुमा हो तुम, आशियां हो तुम मैं भटका सा मुसाफिर और मकां हो तुम, मेरी मंजिलों का एक ही रास्ता हो तुम, ढूंढता है दिल तुझे बता कहाँ हो तुम, वो जहाँ कहीं भी आओ पास ताकि आंसू मेरे थम सके, याद आ रहे हो तुम मुझे अब हर लम्हे, ऐसी जिंदगी का क्या जो तुम जिंदगी में हो के मेरी जिंदगी न बन सके, सोचता रहूं या भूल जाऊं अब तुम मिल ही ना सकोगे तो फिर कैसे चाहूं तुम्हें, तेरे सारे ख्वाब पल में जोड़ देंगे जिसमें तुम ही ना बसेगा, फिर वो दिल ही तोड़ देंगे छोड़ देंगे वो शहर कि जिसमें तुम ना होगे, टूट जाएंगे मकान वो सारे हसरतों के गुजरे पल जो साथ तेरे पल है बस सुकून के मिल लो तुम इस तरह से कि फिर नहीं मिलोगे, तू साथ में मेरे कैसे मिल जीऊंगा अकेले, तारे गिन गिन के हो गई है सुबह। कि जब मैं हद से आगे बढ़ गया था आशिकी में, यानी जिंदगी को ले रहा मजाक ही में, फिर मजाक ही में बह गया सब खाक ही में, छू कर आया मंजिलें तो तन्हा था मैं वापसी में, जैसे फूल तोड़े होंगे तुमने झोली भर के, मैं वो फूल जो कि रह गया था शाख ही में, जैसे ख्वाब ही में खौफ गए आँख ही में, पल से पल में क्या हुआ तुम रह गए बस याद ही में, एक सवाल मचलता है मेरे दिल में कभी, तुझे मैं भूल जाऊं या तुझे मैं याद करूं, तुझी को सोच के लिखता हूँ जो भी लिखता हूँ, अब लिख रहा हूँ तो फिर क्यों ना एक सवाल करूं, मैं इस सवाल से गम को बदल दूं खुशियों में, पर इन बेजान सी खुशियों से क्या कमाल करूं, पर अब सवाल भी कमाल तू संभाल ले फिलहाल, ये सवाल बेचा चाल क्या मैं चाल चलूं, चाल चल तू अपनी मैं तुझे पहचान लूंगा, मैं अपनी महफिलों में सिर्फ तेरा ही नाम लूंगा, बस तुझे धीमा लहजा और बस खामोशी, मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा, कि तेरे सारे आंसू मेरे हो सकते हैं, ऐसा है तो तेरे खातिर हम भी रो सकते हैं, तेरे खातिर मेरे रोने पर अब तो बस हंस देना एक बार, तेरी मुस्कुराहट के पीछे हम सब कुछ हो सकते हैं, मेरी मोहब्बतों का कोई हिसाब
कि तेरे पास मेरे प्यार का जवाब नहीं है। कितनी मुद्दतें हुई है तुमने खत क्यों नहीं भेजा। गा लेता हूँ तेरे लिए मौसीकी नहीं है पेशा। आने की खबर ही नहीं तेरे अब क्या मौसमों से पूछो तेरे आने का अंदेशा। आंखों में आंसू नहीं है, कहाँ तू नहीं है। दिल को ये अब जानना ही नहीं, बस चले तू है कहाँ। ख्वाबों के शहर में मेरा दिल तुझे अरसा हुआ। तुझको देखा नहीं तू ना जाने कहाँ छुप गया। आओ फिर से हम चले, थाम लो ये हाथ कर दो कम ये फासले। ना पता करना हो रास्ते, बैठे दोनों फिर हम तारों की तले। ना सुबह हो फिर ना ही दिन ढले, कुछ ना कह सके कुछ ना सुन सके, बातें सारी वो दिल में ही रहे। तुमको क्या पता है क्या हो तुम मेरे लिए, क्या कशा हो तुम, कहानियों की परियों की तरह हो तुम। मुझ में आ सके ना कोई इस तरह हो तुम, हो यकीन तुम मेरा या फिर गुमा हो तुम। आशियां हो तुम, मैं भटकसा मेरी मंजिलों का एक ही रास्ता हो तुम। पता है किसी बेवजह कहाँ हो तुम, हो जहाँ कहीं भी आओ पास ताकि आंसू मेरे थम सके। याद आ रहे हो तुम, ऐसी जिंदगी कटरा जो रहूं या भूल जाऊं अब तुम ही ना सकोगे तो फिर कैसे चाहूं अब तुम्हें। तेरे सारे ख्वाब पल में जोड़ देंगे, जिसमें तू ही ना बसेगा फिर वो दिल ही तोड़ देंगे। छोड़ देंगे वो शहर कि जिसमें तुम ना होगे, डूब जाएंगे मकान वो सारे हसरतों के गुजरे पल जो साथ तेरे। बस सुकून के मिल लो अब तुम इस तरह से कि फिर नहीं मिलोगे। तू ही था साथ में मेरे, कैसे मैं जीऊंगा अकेले। गिन गिन के हो गई है सुबह, तू है कहाँ। ख्वाबों के शहर में मेरा दिल तुझे ढूंढता अरसा हुआ। तुझको देखा नहीं तू ना जाने कहाँ छुप गया छुप गया। मिनट में भूल गई वो लाड दिखे वो प्यार दिखे। माँ बाप वाले सपना पे क्यों पल में कर दिए वार दिखे। माँ बाप वाले सपना पे क्यों पल में कर दिए वार दिखे। पल में कर दिए वार दिखे। तेरा